इशरत खान। क्या हुआ? अरे आज 27 तारीख को एक अयान नाम का लड़का है जो अपनी जिम में आता है एक्सरसाइज करने। एस्ट्रीम नाम की जिम है, अपन उसमें ट्रेनर है, कहाँ पर है? भट्टा गांव में। फिर क्या हुआ? तो उसका महीना हो जाता है 17 तारीख को। उससे हम फीस 17 तारीख से कंटिन्यू मांग रहे थे। आज उससे मांगी तो वो थोड़ी बदतमीजी करने लगा। उससे कहा कि भैया फीस नहीं दे रहा तो कोई और जिम देख लो। उस एवज में वो फिर गाली गलौज करने लगा। गाली गलौज करके लड़कों ने जिम के हाथापाई करने लगा थोड़ी, तो अलग अलग करा के उसको घर भेजा दिया। घर जाने के बाद वो अपने जीजा ताज और बाप उसका नासिर, निसार और उनका भैया जाफ़र और चीनी, ये 4 लोग अयान, ये 4-5 लोग के नाम मालूम है और 4-5 लोग इनके साथ अज्ञात थे। ये लोग 10-12 लोग आए और सबके हाथ में बेसबॉल का डंडा था। तो अयान ने सबसे पहले हमें बेसबॉल का डंडा मारा और उसके बाप ने फिर उसने भी मारा। कहाँ हुई है मारपीट, कहाँ हुई? जिम के अंदर, जिम के अंदर फुटेज पूरी दे देंगे आप लोगों को। और उसके बाद में एक हमारा दोस्त और है, उसको ही मारा। वो आईसीयू में भर्ती है। क्या नाम है उसका? उसका नाम सलमान है। आपने इसकी शिकायत पुलिस को की? अभी थाने में दी शिकायत। कहाँ, किस थाने में है आप? थाना सदर बाजार। क्या बोला पुलिस ने? पुलिस कार्रवाई करने की आश्वासन दे रही। क्या चाहते मुकदमा हैं? लिख गए, क्या चाहते मुकदमा हैं? ही चाहते।